अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका एक बार फिर खैर मकदम है। स्वागत है आपके अपने ही चैनल वसीम राजा जयपुर में। दोस्तों, आज मैं जो आपको नुस्खा बताने जा रहा हूँ वो है सूखी खांसी और बलगमी खांसी और सूखी खांसी। इससे पहले भी मैंने आपको खांसी के मुतालिक काफ़ी नुस्खे बताए हैं, लेकिन ये नुस्खा भी मेरी नज़र से गुजरा तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको ये बता दिया जाए। दोस्तों, मैंने कभी कोई कंजूसी नहीं करी नुस्खा बताने में आपको। मैंने वो नुस्खे बताए हैं जो लाखों रुपए देके भी लोग बाग नहीं बताते। तो एक छोटा सा नुस्खा है, इसे इस्तेमाल करने में क्या हर्ज है। आँख, जिसे हम आंकड़ा या मदार बोलते हैं, इस पे मैंने पिछली मर्तबा वीडियो भी बनाया था। आंकड़े पे आंकड़ा हर जगह अवेलेबल है। लगभग आप देखें कि खुली जगहों पे या जंगलों में या सड़कों के किनारे खूब मिल जाता है। काफ़ी तादाद में, कसीर तादाद में ये खूब होता है और 12 मास होता है ये 12 महीने में। आपको करना क्या होगा कि आपको मदार की जड़ लेनी होगी। थोड़ा मशक्क़त का काम है, लेकिन जो मशक्क़त के काम होते हैं उनके फ़ायदे भी ऐसे ही होते हैं। इसकी जड़ लेके इसको आप मिट्टी से बिल्कुल पाक साफ कर लें, यानी इस पर जो मिट्टी लगी हुई है उसको बिल्कुल हटा दें और फिर इसको सुखा लें। इसको सुखाने के बाद में आप इसको जला लें। जलाने के बाद इसकी राख बनेगी। उस राख को आप कपड़े से कपड़छन करके शीशी में भर लें। कांच की शीशी हो या प्लास्टिक की शीशी हो, कांच की शीशी सबसे ज़्यादा असरदार होती है, इसलिए कोशिश करें कि कांच की शीशी में इसको भर लें और किसी नमी वाली जगह इसको आप दबा दें। या तो नाली हो या नहर हो या ऐसी जगह जहां पानी बहता हो, वहां पे आप इसको दबा दें। 5-6 महीने तक ये वहीं पर दबी रहे। उसके बाद में आप इसको निकालें और फिर इसकी 1/4 रत्ती पान के साथ इस्तेमाल करें। जिनको बलगमी खांसी है वो इसका इस्तेमाल पान के साथ करें। सूखी खांसी वाले भी मलाई के साथ इस्तेमाल करें। आधी रत्ती या पौन रत्ती नहीं, 1/4 रत्ती है। 2 से 3 खुराकों में ही आप देखेंगे कि इतना जबरदस्त फायदा होगा कि आप कह उठेंगे कि ये वाकई में नुस्खा कमाल का है। उम्मीद करता हूं कि मेरे द्वारा बताई गई ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज आप भी इस्तेमाल करें और दूसरों को भी इसके फायदे बताएं, ताकि दूसरे लोग भी इसका फायदा उठाएं। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।